चाइना वालों ने मशीन तो बना दी, लेकिन एक जगह से दूसरी जगह लेने में बहुत मुश्किल सामना होती, क्योंकि इसका अपना वज़न बहुत ज़्यादा है। ये छोटे मोटी मशीन है, बहुत बड़ी मशीन है। ये बड़ी ब्रिक्स उठाने के लिए, बिल्डिंग के ऊपर काम करने के लिए काम करती है। इसके जो किराया लेते हैं लाखों में होता है, हज़ारों में नहीं होता। 20-25 लाख रुपये एक काम के लिए देते हैं, और इसका बहुत बड़ा वेट और